आरसीएफ मेमू का मतलब है मेन लाइन इलेक्ट्रिक मल्टीपल यूनिट ट्रेनें, जिन्हें रेल कोच फैक्ट्री आरसीएफ कपूरथला बनाती है। ये ट्रेनें भारत के सेमी अर्बन और ग्रामीण इलाकों में कम और मध्यम दूरी की यात्रा के लिए डिज़ाइन की गई है। आइए इसके मुख्य फीचर्स और स्पेसिफिकेशंस के बारे में बात करते हैं। मॉडर्न आरसीएफ मेमू रेक 3 फेज आईजीबीटी बेस्ड प्रोपल्शन सिस्टम का इस्तेमाल करते हैं, जो अक्सर बीएचईएल द्वारा दिए जाते हैं, जो पुराने डीसी ट्रैक्शन सिस्टम की तुलना में ज़्यादा एनर्जी एफिशिएंट होते हैं। ये रेक आमतौर पर 110 किलोमीटर पर आवर की ऑपरेशन स्पीड के लिए डिज़ाइन किए गए हैं। आरसीएफ अलग अलग कॉन्फ़िगरेशन में रेक बनाता है, जिसमें 8 कार और 12 कार यूनिट शामिल है। ज़्यादा कैपेसिटी वाली जोनल ज़रूरत के लिए 8 कार रेक को 16 कार फॉर्मेशन में बदलने का टेक्निकल प्रोविज़न भी है। एक स्टैंडर्ड रेक में डीएमसी ड्रेनिंग मोटर कोच और टीसी ट्रेलर कोच यूनिट शामिल होती है। नई यूनिट्स में जीपीएस बेस्ड पैसेंजर इंफॉर्मेशन सिस्टम, डबल लाइफ स्लाइडिंग दरवाजे और सिक्योरिटी के लिए सीसीटीवी कैमरे होते हैं। आइए इसके प्रोडक्शन और पहचान के बारे में बात करते हैं। 31 मार्च 2025 को ख़त्म हुए फाइनेंशियल ईयर में आरसीएफ ने 2102 कोच का अब तक का सबसे ज़्यादा प्रोडक्शन किया, जिसमें बड़ी संख्या में 3 फेज मेमू कोच शामिल है। आरसीएफ ने सितंबर 2034 में अपना 45,000 वान कोच बनाया और जून 2034 में एनर्जी एफिशिएंसी के लिए गोल्डन पीकॉक अवार्ड मिला, जिसका एक कारण इसके 3 फेज इलेक्ट्रिक रेक में एनर्जी बचाने वाले डिज़ाइन थे। ये रेक साउथ सेंट्रल और ईस्टर्न रेलवे सहित भारतीय रेलवे के अलग अलग जोन में इस्तेमाल किए जा रहे हैं। इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। मैं आपको अगली बार देखूंगा।